आ रहा हूँ। इस वक्त मैं खड़ा हुआ हूँ फरीदाबाद रेलवे स्टेशन पर और यहाँ मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि देखिए जिस प्रकार ये फरीदाबाद का रेलवे स्टेशन है उसी प्रकार हमारे कोसी कला का रेलवे स्टेशन भी बनेगा। ये इसका मुख्य द्वार है फरीदाबाद रेलवे स्टेशन का और ये जो गाड़ियाँ हैं इसमें आती रहती हैं। प्लेटफॉर्म देखिए कितनी सुंदर और साफ हैं और किस प्रकार यह स्टेशन भव्य और अच्छा बना हुआ है। ऐसी कोसी कला का रेलवे स्टेशन बनेगा।